दोस्तों, मैं अभी अहमदाबाद के एक लोकल एरिया में हूँ। यहाँ थोड़ी देर पहले एक प्लेन क्रैश हुआ है। मैं यहाँ सिर्फ रिपोर्ट करने नहीं आया दोस्तों, कुछ लोगों की मदद भी की है और ये सीन देखकर दिल कांप उठता है। इस हादसे में 200 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं और कई लोग अपने घर में थे जब ये प्लेन टपक गया। आइए हम सब मिलकर उन सभी आत्माओं के लिए प्रार्थना करें, भगवान उन्हें शांति दे। दोस्तों, कभी भी जिंदगी को हल्के में मत लेना। मैं मंकी भाई, मिलता हूं अगली बार, तब तक दुआ में याद रखना।